दोस्तों, आप सभी का हमारे सुभाष टेक चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज टाइपिंग मास्टर 11 का लेसन 2 है। तो इसके पहले आपको, अगर आप पहला लेसन नहीं देखा है तो जाके आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है लिंक, उस पर जाके वहाँ से देखें, फिर आप लेसन 2 का वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको होम रो बता चुके हैं। अब कीज ई एंड आई की को कैसे यूज करेंगे इस पे चलते हैं। तो इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए लेसन 2 कीज ई एंड आई। तो पहला 2.1 है, तो इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए राइट हैंड से मिडल फिंगर से के और आई कीज प्रेस करनी है आपको, और लेफ्ट हैंड के मिडल फिंगर से आपको डी और ई प्रेस करना है। फिर नेक्स्ट पे जाएंगे। यहाँ पे देखिए आपको बॉल भी दिख रहे हैं आपके मिडल फिंगर पे ग्रीन, और यहाँ पे देखिए कीज भी ग्रीन ही दिख रही हैं आपको। फिर यहाँ पे ई प्रेस करेंगे, आपके लेफ्ट हैंड के मिडल फिंगर पे आपको ग्रीन बॉल दिख रही है, तो आपको इससे आपको ई प्रेस करना है। फिर आपको राइट हैंड के मिडल फिंगर से आई प्रेस करना है। फिर आप नेक्स्ट कर देंगे। फिर यहाँ पे देखिए टाइप द कीज, यानी कि जो कीज दिख रही हैं आपको ये टाइप करना है। और ये जो आपको स्पेस दिख रहा है ये आपको थंब से प्रेस करना है स्पेस को। और ये हमने बताया था जिस हैंड का आप यूज़ करते हैं ज़्यादातर काम करने में, खाना खाने में, उसी हैंड के थंब से आपको स्पेस बार प्रेस करना है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं। ई ई ई स्पेस ई ई ई स्पेस आई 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 स्पेस आई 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 स्पेस। तो यहाँ पे देखिए बॉल भी जिस कीज से आपको प्रेस करना है वो बॉल भी आपको दिख रही है। यहाँ पे देखिए जो कीज आप रॉन्ग प्रेस करेंगे उस पर रेड गोला बन के आ जाएगा और आपको कट का निशान भी लग जाएगा। तो ये देखिए तीन कीज आने लगी। ये आप याद रखना, ये जो सर्कल है इसको जब आपका 100% होगा तभी आपको ये टाइपिंग बंद करनी है और नेक्स्ट लेसन देखेंगे। जब तक कि आपका ये 100% गोला नहीं हो जाता तब तक आप इनकम्प्लीट रहेगा, यानी कि आपको टाइपिंग अच्छे से नहीं आएगी। जब तक कि आप इतनी प्रैक्टिस करना है कि आपको कम से कम 1-2 दिन में आपको ये सर्कल फिर 1000 यानी कि 100% आपको कंप्लीट करना है, भरना है आपको, तभी आपका ये लेसन कंप्लीट होगा। जैसे जितनी आप स्पीड में प्रेस कर टाइप करेंगे उतना ही आपका परसेंटेज बढ़ेगा। ये देखिए हमारा 6 हो गया। ये देखिए 9 हमारा होगा। ऐसे ही आपका जब 100% हो जाए तभी आपको दूसरा लेसन करना है आपको। तो नेक्स्ट करेंगे, ओके करेंगे। फिर यहाँ पे नीचे दिया हुआ है वर्ड ड्रिल, इस पर भी जाएंगे। जब वो कंप्लीट हो जाए तब यहाँ पे देखिए 2-2 3-3 वर्ड के कुछ वर्ड दिए हुए हैं, ये भी आपको प्रेस करना है। और ये भी आपका जब ये 100% कंप्लीट हो जाए तभी आपको नेक्स्ट वाला देखना है, आपको भी नेक्स्ट वाला स्टेप करना है। ऐसे आपको जितनी स्पीड में आप टाइप करेंगे उतनी ही स्पीड में आपका वो सर्कल भरेगा। अभी आपको अगला स्टेप करना है। यह भी आपके होम रो और ऊपर की जो 2 कीज बताई गई हैं ई और आई, उसी की अभी प्रैक्टिस चल रही है। होम रो आपको होम रो बता चुके हैं पहले, इसकी पहली वीडियो में। और आज आपकी
ई और आई आपके बारे में बताया है, तो उसी की प्रैक्टिस आपको कर रहे हैं जी। देखिए ई और आई ही ऊपर की जो अपर रो लाइन है, अपर रो की लाइन, उसमें से खाली दो ही चीज़ का उपयोग इसमें दिया हुआ है, आई और ई। फिर यह जब आपका 20% कंप्लीट हो जाए तब आपको नेक्स्ट करना है, सेंटेंस ड्रिल पे आना है। फिर यहाँ पे आपको 3-3 4-4 वर्ड्स दिए हुए हैं मिला के। और ये देखिए जो सिंबल दिख रहा है आपको, ये इंटर का है, इंटर प्रेस करेंगे तभी आपका होगा। ऐसे ही आपको टाइपिंग करना है जब तक ये 100% कंप्लीट ना हो जाए। फिर आपको आना है, फिर यहाँ पे दिया है वर्ड ट्रिप्स गेम, फिर यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे देखिए कुछ चल के आ रहा है नीचे साइड, इसको आपको इसमें 5 बार आपको चांस मिलता है। जब आपका ये भी आपको कम से कम दिन में 3 बार आपको टाइपिंग करना है। जब तक का आपका स्कोर जो नीचे चल रहा हुआ है, ये स्कोर आपका 5000 से ओवर नहीं होने लगे तब तक आपको यही टाइपिंग करना है। ये देखिए एक हमारा छूट गया। यहाँ पे देखिए गेम ओवर हो गया, यानी कि आप फेल्ड हो गए। तो फिर आपको नेक्स्ट आता है स्किल टेस्ट। फिर यहाँ पर आपको एक यही होम रो और ऊपर की दो की जो बता चुके हैं उससे मिलाकर आपको इसमें कुछ वर्ड दिए गए हैं जो आपको टाइप करना है। ये जो जो बता चुके हैं आपको फिर से आपको रिवाइज करना पड़ेगा, कर लेंगे तब आपको लेसन 3 पे जाना है।